दोस्तों ये बंदा YouTube पर एक वीडियो देखता है जिसमें टमाटर के ऊपर कोलगेट को ब्रश से अच्छे से लगा कर उसको 24 घंटे के लिए एक बर्तन में ढक देता है। तो उसके बाद ये टमाटर एकदम लचीला हो जाता है, जिसको देखने के बाद इस बंदे को यकीन नहीं होता कि ये वीडियो रियल है या फिर फेक। तो यही जानने के लिए बंदा मार्केट से कोलगेट और टमाटर लेकर अपने घर पर आ जाता है और फिर टमाटर पर ब्रश से अच्छे से कोलगेट को लगा देता है और फिर उसको एक बर्तन में ढककर 24 घंटे के लिए रख देता है। फिर आगे जो हुआ उसको देखने से पहले वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आप कौन सा कोलगेट यूज करते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताना। तो दोस्तों ये बंदा जब उस टमाटर को निकालता है तो वह सच में लचीला हो गया था, मतलब गजब यार।